क्यों मिस्त्री, जी सर बोलिए। ये क्या बनाया, ये फ्रेम क्यों बनाई तुमने इतनी बड़ी? ये एलसीडी बनेगी, इसलिए टेयरिंग कर रहे हैं सर। तो इतनी मोटी फ्रेम बना दी तुमने एलसीडी सर, बनेगी? ये क्या है, दीवार क्या है, रेत में है। हाँ। ये ऊपर से उठना मांग रही है 1 इंची। गोले में नहीं है क्या दीवार? हाँ सर, गोले में नहीं है, इसको गोले करने के लिए ये मोटी फ्रेम बनाई है हमने 1.25 इंची की। अच्छा अच्छा, हाँ सर। तो ये माल वाल तुम लगा रहे हो तुम? नहीं सर, माल नहीं लगा रहे हैं, इसको गोल्डन कर रहे हैं हम, इसलिए ये फ्रेम बनाई है। तो एक 12 mm और 18 mm से बनाई है ना? हाँ, 12 mm और 18 mm से बनाई सर। अच्छा, ये इतना फर्क आ रहा है इसमें? हाँ, ये ऊपर इतना है, 1 इंची फर्क है इसमें। क्यों मिस्त्री, तुम्हारा क्या कहना है इसमें? हाँ, ये गोले में नहीं है ये चीज। गोले में नहीं, आप गोले गोले में कर रहे हो तुम इसको, हैं? हाँ सर। चलो अच्छे से करना काम है ना। ठीक है सर। ठीक है मिस्त्री। हाँ, ठीक है।